बड़ी मछली के ना ट्रैक मार रहे हो। ये 5 किलो है। इनकी तरफ भी खड़ा उधर भी खड़ा ऐसा घूमते जाना ओ आया था मैं पकड़ रहा हेलो यो ना पकड़ रहा भागा तुम बात कर रही हैं आगे रहे इधर आगे वो हम चपला झाला है ना राजू मुझे बोले हुक ना है नहीं वो खिला कर दे ओ बहुत चल रही चला चल क्या बात कर रही है जो मारो थैले में डाल दो लेगा थैला तुम्हारा मारो तो क्या लेट करो तो ये किसको था तमे छोड़ दो करता हूं तुम मुझे मिल आओ यार हमारे साथ ये आओ ये थोड़े थोड़े के बहुत सही में फोटो मारो अभी मारो फोटो इसका वीडियो करेंगे वो साइड का यो मारो फोटो मार रही नहीं फायदा हां फोटो फोटो मार रही हूं अभी मारो ऐसे नीचे रखो मारो फोटो ये ऐसे मारो वीडियो आ रहा क्या हां ठीक बसाल बघ मेरा आता खींच चालू मेरा हात राडे रिजा मार